तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि टेक्नो फ़ोन पर कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो आप लोगों को इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप लोग अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा एंड आप लोगों को नीचे आना है स्क्रॉल करके। जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको ऐप मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपको यहाँ पर ऐप सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो आपके टेक्नो फोन में ऐप लिस्ट के नाम से मिल सकता है। तो आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारा ऐप का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पर करना क्या है, आप लोगों को स्क्रॉल करके नीचे आना है। जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर अपने फ़ोन के डायलर वाले एप्लीकेशन पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा एंड आप लोगों को नीचे का ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का, इस पर करना है क्लिक एंड आप लोगों को ओके कर देना है। इतना काम करने के बाद स्टोरेज कैसेस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा एंड आप लोगों को नीचे का ऑप्शन मिलेगा क्लियर स्टोरेज का, इस पर करना है क्लिक एंड आप लोगों को ओके कर देना है। इससे आपका कोई भी नंबर वगैरह डिलीट नहीं होगा, तो आपको ओके कर देना है। इतना काम करने के बाद अब आपको बैक आना है। जैसे ही आप लोग बैक आएंगे आपको फिर से बैक आना है। यहाँ पर आपको सेटिंग के होम स्क्रीन पर आ जाना है। जैसे ही आप लोग आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क का, तो आप लोगों को सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा एंड आप लोगों को यहाँ पर जिस सिम पर आवाज़ नहीं जा रही है कॉल करने पर तो आपको उस सिम पर करना है क्लिक। यहाँ पर 1 2 मिल जाएगी तो आपको उस सिम पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा एंड आप लोगों को नीचे का ऑप्शन मिलेगा परफेक्टेड नेटवर्क टाइप का, इस पर करना है क्लिक। यहाँ पर आपको 4G या 5G आपको सिलेक्ट कर लेना है। इतना काम करने के बाद आपको यहाँ पर 4G कॉलिंग का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑफ है तो आप लोगों को इसको ऑन कर देना है। इतना काम करने के बाद नीचे आना है, आपको यहाँ पर चूज नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, इस पर करना है क्लिक। अगर इस ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क रहेगा तो आपको इसको जो है बंद कर देना है। बंद जैसे ही आप लोग करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन मिलेगा ओके का, तो आप लोगों को ओके कर देना है। जैसे ही आप लोग ओके करेंगे तो थोड़ा सा सर्चिंग लेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। आपको फिर से इसको जो है चालू कर देना है। ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क को आपको फिर से चालू करके आपको बैक आना है। अब आपका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और आप लोग अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करके फिर से ओपन करिए, आपका ये प्रॉब्लम जो है 100% सॉल्व हो जाएगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड लक, थैंक यू सो मच।